मजीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को जरूर दबाइए। बदलते मौसम के साथ मुख्तलिफ बीमारियां भी जन्म लेना शुरू कर देती हैं। खुश्क खांसी निज़ाम तनफ़्फ़ुस में पैदा होने वाले किसी नुक्स के सबब पैदा होती है। गले की खराबी, हलक की सोजिश या सांस की नाली में एक मामूली सा इन्फेक्शन भी खुश्क खांसी का सबब बनता है। खुश्क खांसी का बरवक़्त इलाज ज़रूरी है, वरना यह खतरनाक सूरत इख्तियार कर सकती है। चंद देसी टोटकों से इसका इलाज मुमकिन है। बात करते हैं खांसी में परहेज़। नंबर 1, ठंडे पानी और सॉफ्ट ड्रिंक से परहेज़ करें। नंबर 2, दूध, दही और पनीर खांसी में इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। नंबर 3, खुश्क खांसी में तेल में तली हुई अशिया से परहेज़ करना। नंबर 4, पालक, कड़ी और मछली के इस्तेमाल से परहेज़ करें। नंबर 5, सिगरेट हालत आम और ख़ास तौर पर खांसी के दौरान इस्तेमाल इसका नुकसान का सबब बन सकती है। अब हम बात करते हैं खुश्क खांसी का देसी इलाज। नंबर 1, 6 बादाम रात भर के लिए पानी में भिगो दें। सुबह छिलका उतार के उसमें मक्खन और चीनी मिला के अमेज़ा बना लें। खुश्क खांसी में नहायत फ़ायदेमंद है। नंबर 2, खुश्क खांसी में बकरी का ताज़ा दूध मिश्री मिला के मुतासरा मरीज को दें। नंबर 3, खुश्क खांसी में रोज़ाना सुबह शाम ऊँटनी के दूध का इस्तेमाल नहायत ही मुफीद साबित होता है। नंबर 4, गूंद केकर, गूंद कतीरा, नशास्ता, रबल सॉस हर एक 50 ग्राम, कंद सफ़ेद 200 ग्राम, मगज़ बादाम, मगज़ कद्दू हर एक 30 ग्राम। इन तमाम अज्जा को अच्छी तरह कूट लें और रोगों में बादाम कूट के शामिल कर लें। दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। नंबर 5, मगज़ बादाम छिले हुए 12 ग्राम, रबल सॉस 3 ग्राम। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह पीस कर सफ़ोफ बनाएं और पाव भर मिश्री अरक के गाउबान 100 ग्राम इसमें शामिल कर लें। बवक़्त ज़रूरत मरीज़ को चटाएं, जल्द आराम आ जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। शुक्रिया।